अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल खान गोट फार्म KGF कराची। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। मैंने आपसे कहा था कुछ दिन पहले एक वीडियो में कि अब हमारा कुछ जानवर आएगा पंजाब से, और आज माशाल्लाह वो आपके सामने आ चुका है। मैंने सोचा आपको वीडियो बना के दिखाएं। गुलाबी ब्रीड के अंदर प्योर गुलाबी ब्रीड ये बकरा है। इसका आप नकोड़ा देखिए माशाल्लाह से, खूबसूरत इसकी आइज़ देखिए आप माशाल्लाह से। प्योर गुलाबी ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह, प्योर गुलाबी बच्चा है। ये मेल है ये माशाल्लाह से, आज आया अल्लाह के करम से। इसके साथ एक और इसका जोड़ी भी आया हमारे पास, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। वो एक जोड़ी ये है। इसकी आइज़ देखिए बिल्कुल उसी तरह इसके जोड़ी की तरह इसकी आइज़ है माशाल्लाह। दोस्तों ये दोनों बच्चे माशाल्लाह ये आज ही हमारे पास आए हैं पंजाब से, और हमने सबसे पहले अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं। जिन्होंने भी अभी तक हमारी वीडियोस को नहीं देखा है वो देखें, और जिन्होंने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया वो हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और हमारी हर आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकॉन पर प्रेस करें ताकि उनको हमारी हर आने वाली वीडियोस का पता चलता रहे। आपको मैं पीछे से भी दिखाऊँ इनकी गुलाबी ब्रीडिंग का। देखिए दोस्तों ये दोनों मेल हैं और दोनों ही माशाल्लाह जोड़ी हैं। इसके साथ ही इनकी ये हमारी बकरी पहले से है, ये अलग क्रॉस गुलाबी के अंदर है, और ये दोनों प्योर गुलाबी के अंदर है। दोनों ये प्योर गुलाबी में है।